बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। आप देख रहे हैं डेली मेडिसन यूट्यूब चैनल में ज़िशान मकबूल। जी तो व्यूअर्स, आज हम जिस प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है कफकोल। कफकोल सिरप किस किस बीमारी के ऊपर इस्तेमाल होता है और इसके अंदर कौन से फार्मूले पाए जाते हैं और ये किस कंपनी का है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। और इसके अंदर एक ऐसी चीज़ है जो दूसरे सिरप में नहीं है, इसलिए हम ज़्यादा इसको रिकमेंड करते हैं। इसकी क्या वजह है, तो वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा, कोई भी पार्ट आप मिस ना करें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको बर वक्त मिलती रहे। जी तो व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं कफकोल की। तो ये सिरप है कफकोल, कफकोल इलेक्सर, ये सिरप है। इसकी कंपनी की बात करते हैं तो ये आबर्ट कंपनी जो एक मल्टीनेशनल कंपनी है उसकी ये प्रोडक्ट है। और इसके अंदर जो फार्मूले पाए जाते हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। इसके अंदर पाए जाते हैं पैरासीटामोल, और दूसरे नंबर पे इसके अंदर पाया जाता है फिजियोएफेड्रिन, इसके अंदर पाया जाता है क्लोरोफिनरामिन, इसके अंदर पाया जाता है, और डेक्सोमेथोफ्रिन ये भी इसके अंदर पाया जाता है, और विटामिन सी इसके अंदर पाया जाता है। अब हम इसको अलग अलग करते हैं तो ये जो पैरासीटामोल है ये हमारे जिस्म के अंदर दर्द वगैरह बुखार वगैरह के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो दूसरे नंबर पे हम जब बात करते हैं फिजियोएफेड्रिन की बात करते हैं तो ये हमारे नज़ला ज़ुकाम के लिए काफ़ी ज़्यादा काम आता है। क्लोरोफिनामिन एंटी एलर्जिक है, इसके ऊपर भी काम आ सकता है। डेक्सामेथाफ्रिन भी एंटी एलर्जिक है, इसके ऊपर भी ये काम कर सकता है। और विटामिन सी, इसके ऊपर भी विटामिन सी की कमी के ऊपर भी, या विटामिन सी की कमी की वजह से जो बनने वाली बीमारियां होती हैं उनके ऊपर भी ये काम करता है। तो बेसिकली ये जो सिरप है ये है नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी, 4 बीमारियों के ऊपर ये काम करने वाला सिरप है। हम बाकी सिरपों की बनिस्बत इस सिरप को क्यों रिकमेंड करते हैं, क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी पाई जाती है। विटामिन सी क्या करता है कि जब इंसान को नज़ला ज़ुकाम होता है तो नज़ला ज़ुकाम जो हमारे नाक से निकलने वाला पानी होता है जो पतला हो जाता है, कभी कभी वो सख्त भी हो सकता है, गाढ़ा हो जाता है। जब ये हमारे गले के अंदर जाता है और गले का इन्फेक्शन हो जाता है, गले के इन्फेक्शन की वजह से ये हमारे हिस्टामिन को डैमेज कर देता है। हिस्टामिन को रिकवर रखने के लिए, बहार रखने के लिए विटामिन सी इसके अंदर पाया जाता है कफकोल सिरप के अंदर, जो हिस्टामिन को डैमेज नहीं होने देता, तो ये बरकरार रखता है। इसलिए हम बाकी सिरपों के बनिस्बत कफकोल सिरप को रिकमेंड करते हैं कि अगर किसी को नज़ला ज़ुकाम या खांसी हो जाए, गले का इन्फेक्शन हो जाए, तो साथ में कफकोल सिरप पी ले ताकि हिस्टामिन डैमेज ना हो। विटामिन सी की वजह से हिस्टामिन डैमेज नहीं होगा। तो अब हम बात करते हैं कि ये इसकी डोज़ कितनी है। तो ये बड़ों के ऊपर इसकी डोज़ मुख्तलिफ है और बच्चों के ऊपर इसकी डोज़ मुख्तलिफ है। 2 साल से ऊपर आप ये बच्चों को दे सकते हैं, 1-1 चम्मच बच्चों को दे सकते हैं। और अगर कोई 12 साल से बड़ा है तो उसको आप ये 2-2 चम्मच दे सकते हैं दिन में 3 मरतबा। तो अब इसके रेट की बात करते हैं तो ये आजकल जो इसका रेट है वो है 90 रुपये का, ये आपको मिल जाएगा किसी भी मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से। जी तो व्यूअर्स, ये थी आज की हमारी कफकोल इलेक्सर के ऊपर वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। किसी भी मेडिसन, किसी भी बीमारी के बारे में आपको कोई सवाल हो, आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपको उसका जवाब वीडियो बना के दे देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।